अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। आज मैं आपको बताता हूँ कि मैंने इस रूट पे ये जो सिल्सटन स्किप्टन का जो रूट है लीड्स लिवरपूल कनाल के साथ मैंने क्यों बाइकिंग शुरू की। असल में आपको पता है कि मैं वॉक कर रहा हूँ, हाइकिंग कर रहा हूँ पिछले 4-5 साल से। हाइकिंग मैंने शुरू की इमरान खान कैंसर अपील के साथ, उसके बाद ब्रेडफोर्ड के हमारा एक ग्रुप है उसके अलावा मैंने क्रैमरल्स के साथ भी, जो कि ओल्डम मैनचेस्टर बेस्ड ग्रुप है, उनके साथ भी कुछ अर्सा कुछ एक दो वॉक किए हैं। और हुआ ये कि मैं ख़ास तौर पर जब लॉकडाउन रमज़ान में जब हमारी हाइकिंग रुक गई थी तो मैंने ये जो रूट है इस पर वॉक करनी शुरू की थी। इनिशली मैंने शिपली से बिंगली तक वॉक शुरू की और मैंने ये एक बार मैंने इसके बारे में थोड़ी जो है वो की रिसर्च की कि ये जो है ये रूट कितना लंबा है, कनाल की गहराई कितनी है। और तो मुझे लगा कि ये तो बाइक के लिए आइडियल रूट है। सीनरी ज़बरदस्त, शानदार और क्वाइट, पीसफुल, वाइल्ड लाइफ, यानी कि जो चीज़ आपको चाहिए यहाँ पे आपको वो मिलती है, जो चीज़ मुझे चाहिए, सुकून, ट्रैंक्विलिटी। तो मैंने पिछले कोई 6 वीक से अब यहाँ पे ये मैंने बाइक ख़रीदी है और यहाँ पे मैंने अब शुरू कर दी है। पहले मैं करता था 3-4-5 माइल, अब मैं करता हूँ, द लॉन्गेस्ट मैंने की है 34 किलोमीटर। तो मेरी दोस्तों से, साथियों से, जो फेसबुक पे मेरे फ्रेंड हैं, ख़ास तौर पर हमारी जो BME कम्युनिटी है, पाकिस्तानी कम्युनिटी है, अब सबसे रिक्वेस्ट है कि इतनी ज़बरदस्त और शानदार लोकेशंस हैं यॉर्कशायर में, और ख़ास तौर पर जो ब्रेडफोर्ड के आसपास, ब्रेडफोर्ड से 15-20-45 मिनट्स की ड्राइव पे, 15-20 मिनट से भी लोकेशंस हैं, लेकिन 45 मिनट्स और एन आवर ड्राइव पे इतनी ज़बरदस्त लोकेशंस हैं कि आप जो है आपको अंदाज़ा नहीं है। अब ये जो है आप थोड़ी बहुत बाइक पे इन्वेस्टमेंट करें 100 से 100-200 पाउंड की, एक कैरियर लें, गाड़ी पे रखें, और बेशुमार लोकेशंस हैं, फ्री कार पार्क्स हैं, इतनी सहूलतें हैं। अब तो गवर्नमेंट ग्रांट्स भी दे रही है इसके लिए, इवन बाइक रिपेयर्स के लिए, क्योंकि ये मुल्क जो है, इस मुल्क में मोटापा बहुत है, बेसिकली लोगों में सुस्ती बहुत आ गई है। तो मजाक करता हूँ कुछ दोस्तों से कि अगर आपको बाथरूम भी जाना पड़े तो आप चाहते हैं कि गाड़ी में जाए। तो इन सारी वजूहत की बिना पे आप ये देखें कितनी शानदार जगह हैं, कितनी खूबसूरत जगह हैं। तो आप यहाँ पे आएँ, फैमिली के साथ भी आप आ सकते हैं, आप जो है अकेले भी जगह हैं यहाँ पे जहाँ पे आप जो है आप एंजॉय कर सकते हैं। मैं आपको ये घुमा के दिखाता हूँ, ये देखें। और इसमें आपको अक्सर लोग कहते हैं जी वो बारिश का एक कतरा पड़ता है तो दबक के बेड में घुस जाते हैं। बारिश के लिए ये कि आप अपना वाटर प्रूफ एक रख लें, जैकेट अपने बैग एक पीछे रख लें और निकल पड़े। और बहुत पीसफुल है। कुछ लोगों को कुत्तों का डर होता है। यहाँ 99% जो डॉग्स हैं, मुझे आज तक वास्ता नहीं पड़ा कि कोई ऐसा डॉग हो जो बदतमीज़ किस्म का हो या आप पे हमला कर दे। मेरा एक्सपीरियंस आज तक नहीं हुआ। वेल बिहेव्ड, वेल ट्रेंड होते हैं लोगों के, अक्सर वो लीड पे होते हैं। बारिश से नहीं डरना आपने, कुत्तों से नहीं डरना, घबराना नहीं है। और आपने अगर आप यहाँ पे आप देखें, ये निकल आएँ तो ये खूबसूरत लोकेशन है मेरी। अगर आपको इस बारे में मज़ीद कोई मालूमात चाहिए, अब तो ब्रेडफोर्ड में भी कुछ हमारे दोस्तों ने शुरू कर दिए हैं, बाइक राइडिंग ग्रुप्स भी शुरू हो गए हैं। मालूमात चाहिए तो आप मुझे इनबॉक्स कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो फेसबुक पे मौजूद है। मैं तो इसको बहुत इंजॉय कर रहा हूँ। आज ईद का दूसरा दिन है। शाम को एक हमारे दोस्तों ने बारबेक्यू पार्टी रखी हुई है। यहाँ से मैं लगाऊँगा, स्किप्टन से आगे जाऊँगा तकरीबन 5-6 मील, वापस आके शावर करके तो इंशाल्लाह बारबेक्यू एंजॉय करूँगा। तो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।